Hello students, to start the paper first chapter. Name of the first chapter is a mathematical logic. Its founder was George Boolean. That's why it is also called as Boolean algebra. Why study this? What is the use of this? Use of this logic in many electronic circuits and in a communication system. That's why the study this. Study of this related to the coin, related to the logic. Means complete this logic in your use in your communication system. We know that two coins are tossed, outcomes are HTH, HT, TH, TT. Same way, suppose the two statement. What is the possibility of the statement? Here both are the two. First two, second false, false two, false false. And converting logic means a Boolean algebra, binary number means a two numbers 10, possibility of 10, 11, 10, 01, 00 is this type. ये logic यहाँ पे use हुआ statement का use हुआ binary number में मतलब Boolean algebra में. That's why here study the mathematical logic, but in this chapter first study the statement, definition of statement. Statement means an assertive sentence which is either true or false but not both. The sentence is called a statement. It means what is the condition here? We want the sentence is assertive. Second, that sentence is 100% true or 100% false. Not at a time true and false means but not both. These type of the sentences to form a statement. Example. Study the some example practically. What is a statement? Here suppose the first example, what is your name? I can write the some sentences. Second one, oh. Third one, open the door. Fourth one, mathematics is a difficult subject. Fifth one, today is a holiday. Sixth one, x plus 2 equal to 9. Seventh one, Nasik is in Pakistan. Eighth one, 8 plus 2 equal to 10. Here I can write the totally 8 sentences. Which sentence is a statement? We know the definition of statement. An assertive sentence which is either true or false but not both. Look the one by one. First sentence, what is your name? This is not assertive. That's why this is not a statement. Second, oh, exclamatory, this is not a statement. Open the door, this is the order, means this is not a statement. Mathematics is a difficult subject. This is also not a statement. Why? This is a depends on person. Person is a change. Conclusion is a change. Jisko mathematics easy jata hai, wo bolega ye true hai. Jisko mathematics difficult jata hai, wo bolega ye false hai. Mathematics is a difficult subject. Jisko difficult jata hai, wo bolega right hai. Jisko easy jata hai, wo bolega nahi, ye wrong hai. Means a person change, conclusion change. Means this is also not a statement. Next one. Today is a holiday. Depends on day. Sunday ke din true hai. Monday ke din ye false hai. Means a day is a change, a conclusion change. That's why this is not a statement. Remember, this is a depends on person. Person change, conclusion change. This is depends on the day. Day change, conclusion change. Means this both are sometime true and sometime false. But we want 100% true or 100% false, not both. That's why these are not a statement. X plus 2 equal to 9. This is depends on the value of x. Here not given, what is the x? If x is equal to 7, that can be true.
x equal to 8, that time the false. Means this is depends on x. That's why this is not a statement. This is the open statement. Ye open. Ye open statement. Eh? Next one, Nasik is in Maharashtra. This is the 100% false. That's why this is the statement. Ye statement hai. Next one, 8 plus 2 equal to 10. This is the mathematical form, but this is the 100% true. That's why this is the statement. This is 100% false assertive, this is assertive as well as 100% true. That's why 7 number, 8 number, both are the statement. This is the open statement, means it depends on the value of x, but remaining all are not a statement. Remember, statement means an assertive sentence which is either true or false but not both. Here first point, we have definition of statement. Second point, compound statement. Second one, compound statement. Compound means joined two or more statement. Two or more statements. Two or more statements are joined by the connective roots. Joined by the connective roots. The new statement is called as compound statement. The new statement is called as a compound statement. Ye definition hai compound statement ka. Clear one? Join two or more statement by using the connectives. Connectives in your syllabus totally 5 connectives. Connectives. Name of the connectives, first one is and. Second connective is or. Third connective if statement then statement is the if dash dash then. Fourth one if and only if. And fifth connective is not. These are the connectives in your syllabus. Totally 5 connectives. It's a logical name. Logical name. And connective, it's a logical name is conjunction. Or connective, logical name is disjunction. If then implication या conditional ये if and only if double implication both side double implication or by conditional not its a logical name is negation. Remember name of the connectives and its a logical name. For entrance, which type of the question related to this? If the two statements are joined by and connective, then the statement is called option Yoga, conjunction, disjunction, implication, negation is this type. Then remember and connective means logical name is a conjunction. Or connective means the logical name is a disjunction. If the two statements are joined by the connective if dash dash then it is called as in logically implication or conditional. Two statements are joined by the if and only its a logical name is double implication or by condition. By using not the logical name is negation. But remember not is not purely connectives. Use of the not to change the meaning of statement. Means what? Nasik is in Maharashtra, this is a true statement. But using not, what is the statement? Nasik is not in Maharashtra. And Nasik is not in Maharashtra, this is a false. Means statement true ka false ya false ka true karna hai, matlab use the not. Here, and, or, if and only if, these are three are middle connected. Matlab do statement ke beech mein aata hai. But if statement then statement ये form में ये third connective होता है
और नॉट को मीनिंग चेंज करने के लिए यूज किया जाता है। अभी सिंबल क्या है कनेक्टिव का, सिंबल एंड लास्ट वन सिंबॉलिक स्टेटमेंट। दिस टेबल इज इंपॉर्टेंट, सिंबॉलिक स्टेटमेंट। व्हाट इज द सिंबल ऑफ एंड कनेक्टिव, ये एंड का सिंबल है। सिंबल ऑफ ऑल अपोजिट, इंप्लीकेशन वन साइड आयो या इज दिस फॉर्म। बाय कंडीशनल बोथ साइड आयो और दिस टाइप, ये बोथ साइड आयो। एंड नेगेशन मीन्स ये सिंबल है नेगेशन। सिंबॉलिक स्टेटमेंट, सिंबॉलिक मतलब कंसिडरिंग द टू स्टेटमेंट, फर्स्ट सिंपल स्टेटमेंट पी, सेकंड क्यू, यूजिंग द कनेक्टिव्स। फर्स्ट कनेक्टिव एंड ये सिंबल है तो सिंबॉलिक आएगा पी एंड क्यू। फर्स्ट सिंपल स्टेटमेंट, सेकंड सिंपल स्टेटमेंट, बिटवीन दीज टू एंड, तो ये ऐसा आएगा। मतलब व्हाट, नासिक इज इन महाराष्ट्र एंड भोपाल इज इन एमपी। नासिक इज इन महाराष्ट्र मीन्स पी, कनेक्टिव था एंड ये एंड, भोपाल इज इन एमपी ये है क्यू। सेकंड वन पी और क्यू, थर्ड वन पी इंप्लाइज अ क्यू, फोर्थ वन P double implies a Q and last word negation of P. Symbolically the statements are read as first P and Q, second P or Q, third P implies a Q, fourth one P double implies Q and last one negation of W. ये चैप्टर का शॉर्टकट पॉइंट है जिसके ऊपर ये चैप्टर डिपेंड है। कंपाउंड स्टेटमेंट, टू और मोर स्टेटमेंट्स आर जॉइन बाय द कनेक्टिव्स, द स्टेटमेंट इज कॉल्ड एज कंपाउंड। ये लास्ट कॉलम कंपाउंड का है। बट कनेक्टिव्स कौन कौन से, इन योर सिलेबस टोटली फाइव कनेक्टिव्स। दीज आर द लॉजिकल नेम ऑफ द कनेक्टिव्स, दीज आर द सिंबल ऑफ द कनेक्टिव्स एंड लास्ट कॉलम ऑल द सिंबॉलिक स्टेटमेंट। यहां तक सब लोगों को समझ में आया, ये पहले क्लियर होना चाहिए व्हाट इज द एंड और इफ देन, उसके बाद में स्टेप बाय स्टेप हमें पहले इसके ट्रूथ टेबल एंड प्रैक्टिकल एग्जांपल स्टडी करना है। नेक्स्ट पॉइंट स्टडी द ट्रूथ टेबल ऑफ द कनेक्टिव्स। मैं शॉर्टकट सबका ट्रूथ टेबल ड्रॉ करता हूं, वही आपको ब्रेन में फिल करना है। होल चैप्टर डिपेंड्स ऑन द ट्रूथ टेबल, मीन्स फर्स्ट रिमेंबर द ट्रूथ टेबल प्रॉपरली विदाउट एरर एंड after that solve the example by using the truth table. What is the truth table? First statement is a P, second Q, matlab these are the considering the two simple statement. Ye two simple statement hai. Abhi using the connectives, first connective and matlab next compound ka column P and Q. Next compound P or Q. चेक करो हमने जो कनेक्टिव्स लिखा है सिक्वेंसली, वही सिक्वेंस से मैं कॉलम एक्सटेंड कर रहा हूं। नेक्स्ट वन इफ देन मतलब पी इंप्लाइज एंड नेक्स्ट वन पी डबल इंप्लाइज अ क्यू, ये इंपॉर्टेंट है, यहां तक हमें पता चाहिए। फर्स्ट पी कॉलम, सेकंड क्यू कॉलम, एंट्रीज ऑफ द पी एंड क्यू। व्हाट इज द पॉसिबिलिटी ऑफ द ट्रू स्टेटमेंट, बोथ आर द ट्रू, फर्स्ट ट्रू सेकंड फॉल्स, फर्स्ट फॉल्स सेकंड ट्रू एंड लास्ट बोथ आर द फॉल्स। दीज आर द आउटकम्स ऑफ द टू सिंपल स्टेटमेंट। दो स्टेटमेंट में आपके साथ शेयर कर रहा हूं तो उनकी पॉसिबिलिटी क्या हो रही है, एक तो दोनों ट्रू हो सकता है, फर्स्ट ट्रू सेकंड फॉल्स हो सकता है, फर्स्ट फॉल्स सेकंड ट्रू हो सकता है, या बोथ आर द फॉल्स, दीज आर द पॉसिबिलिटी। जॉर्ज बुली स्टडी द सम एग्जाम्पल एंड फाइंड द कंक्लूजन ऑफ बाय यूजिंग एंड, बाय यूजिंग और, बाय यूजिंग इफ देन, बाय यूजिंग इफ एंड ओनली। कंक्लूजन इज व्हाट, इफ बोथ आर द ट्रू बाय यूजिंग एंड, कंपाउंड इज अ ट्रू अदरवाइज फॉल्स। ये जॉर्ज बुली ने डिजाइन किया है, कोई हमने डिजाइन नहीं किया है। जॉर्ज बुली ने बहुत सारे एग्जाम्पल स्टडी किया, उसके बाद उन्होंने कंक्लूजन निकाला। एंड में दोनों ट्रू रहा तो ही ट्रू होता है, अदरवाइज फॉल्स। बट और में ओनली फॉल्स, फॉल्स इज द फॉल्स, अदरवाइज ट्रू अपोजिट। मतलब यहां पे एक ट्रू है, थ्री फॉल्स है, सेकंड में थ्री ट्रू है, वन फॉल्स।
मतलब आर में ओनली फॉल्स फॉल्स इज द फॉल्स अदरवाइज ट्रू होता है, बट एंड में ट्रू ट्रू इज अ ट्रू अदरवाइज फॉल्स. इंप्लीकेशन फर्स्ट ट्रू सेकंड फॉल्स इन इंप्लीकेशन कंपाउंड इज अ फॉल्स अदरवाइज कंपाउंड इज अ ट्रू. ये अदरवाइज ट्रू है मीन्स अ ट्रू फॉल्स इज अ फॉल्स अदरवाइज ट्रू है. डबल इंप्लीकेशन ये दोनों एंट्री सेम है, यहां पर दोनों फॉल्स है यहां पे दोनों ट्रू है, ये डिफरेंट है ये डिफरेंट है. सेम रहा तो ट्रू होता है, डिफरेंट रहा तो फॉल्स होता है. ये ट्रूथ टेबल है डबल इंप्लीकेशन का. ये जो ट्रूथ टेबल है वो डिजाइन किया है जॉर्ज बुली ने. क्या कह रहा है जॉर्ज बुली? जॉर्ज बुली ने कहा है एंड रहा तो ट्रू ट्रू का ट्रू अदरवाइज फॉल्स, और रहा तो फॉल्स फॉल्स इज अ फॉल्स अदरवाइज ट्रू. इंप्लीकेशन रहा तो ट्रू फॉल्स इज अ फॉल्स अदरवाइज ट्रू. एंड डबल इंप्लीकेशन रहा तो दोनों सेम रहा, मतलब दोनों ट्रू या दोनों फॉल्स रहा तो ही ट्रू है अदरवाइज फॉल्स है. ये जॉर्ज बुली ने डिजाइन किया है, यही ट्रूथ टेबल आपको यूज करना है, यही आपके इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में यूज हुआ है, यही आपका कम्युनिकेशन सिस्टम में यूज होता है. इसे हमें एग्जाम्पल सॉल्व करना है. तो अभी एग्जाम्पल सॉल्व करते समय हम पहले एग्जाम्पल लेते हैं. राइट द फॉलोइंग सिंबॉलिक इन टू वर्बल टाइप. फर्स्ट लेते हैं सिंबॉलिक टू वर्बल, सिंबॉलिक टू वर्बल मतलब हमें सिंबॉलिक का कन्वर्जन वर्बल में करना है. लेट पी, मैं एग्जाम्पल लेता हूं. फर्स्ट एग्जाम्पल लेट पी, टीना इज फैट एंड क्यू स्टेटमेंट सी इज हैप्पी. ये दो स्टेटमेंट हमें गिवन है, पी मतलब टीना इज अ फैट, क्यू मतलब सी इज हैप्पी. राइट द फॉलोइंग सिंबॉलिक इन टू वर्बल, राइट द फॉलोइंग, राइट द फॉलोइंग सिंबॉलिक इन टू वर्बल फॉर्म. ये सिंबॉलिक टू वर्बल में हमें कन्वर्ट करना है. फर्स्ट सिंबॉलिक है पी एंड क्यू, ये एंड करें. अभी ये सिंबॉलिक में हमें वर्बल में लिखना है. वी नो दैट पी मतलब क्या है, टीना इज अ फैट, टीना इज अ फैट. कनेक्टिव, ये जो कनेक्टिव है वर्बल में दिस इज द एंड. क्यू, क्यू इज व्हाट, सी इज अ हैप्पी. ये हो गया वर्बल टू सिंबॉल, सॉरी सिंबॉलिक टू वर्बल. टीना इज अ फैट एंड सी इज अ हैप्पी, ये सिंबॉलिक है ये वर्बल है. सेकंड नेगेशन ऑफ पी और क्यू, कुछ भी हो सकता है. नेगेशन पी मतलब फर्स्ट के अपोजिट, पी के अपोजिट. पी क्या है, टीना इज फैट. नेगेशन पी क्या आएगा, टीना इज नॉट फैट. पी मतलब टीना इज फैट है, नेगेशन पी टीना इज नॉट फैट. मिडल कनेक्टिव है और एंड आगे सी इज हैप्पी, ये एज इट इज रहेगा, सी इज हैप्पी. थर्ड वन, क्यू इंप्लाइज अ पी, क्यू इंप्लाइज अ पी. इंप्लीकेशन, ये इंप्लीकेशन, बट इंप्लीकेशन मैंने कहा था इंप्लीकेशन के स्टेटमेंट में वर्बल में फर्स्ट आता है ई स्टेटमेंट देन स्टेटमेंट, मतलब स्टार्ट होगा ई, ये ई. क्यू, क्यू मतलब व्हाट, सी इज हैप्पी. सी मीन्स व्हाट, टीना, प्रॉपर नाउन आएगा ई, बट टीना इज हैप्पी. ये फर्स्ट स्टेटमेंट, ये ईफ से स्टार्ट हुआ इंप्लीकेशन में, ईफ स्टेटमेंट देन स्टेटमेंट, स्टेटमेंट मतलब सेकंड स्टेटमेंट पी, पी मतलब व्हाट, टीना इज फैट या सी इज अ फैट, सी इज अ फैट. रिमेंबर एंड यूज बिटवीन द टू स्टेटमेंट, सेम वे आर ऑल्सो यूज बिटवीन द टू स्टेटमेंट, बट इफ देन, इफ स्टेटमेंट देन स्टेटमेंट इज दिस फॉर्म. क्यू था तो यहां पे क्यू लिखा मैंने, सी इज हैप्पी, सी मतलब टीना इज हैप्पी, देन पी, पी मतलब टीना इज फैट, मींस सी इज अ फैट. नेक्स्ट वन नंबर फोर, पी बाय कंडीशनल क्यू.
ये सिंबॉलिक हमें वर्बल में कन्वर्ट करना है। मैंने पहले कहा था एंड और इफ एंड ओनली इफ ये दो स्टेटमेंट के बीच में यूज होता है, तो ये भी वही दो स्टेटमेंट के बीच में। पहला स्टेटमेंट है पी, पी मतलब टीना इज अ फैक्ट। कनेक्टिव है इफ एंड ओनली इफ, शॉर्टकट दिस इज रिटर्न एज इफ एंड ओनली, या कंप्लीट वर्ड लिखो इफ एंड ओनली इफ या इज दिस फॉर्म, ये इफ एंड ओनली इफ है। इफ एंड ओनली क्यू सी इज हैप्पी, सी इज हैप्पी, टीना इज फैट, इफ एंड ओनली सी इज हैप्पी। नंबर फाइव, नेगेशन ऑफ पी और नेगेशन ऑफ क्यू। ये होल ब्रैकेट का नेगेशन है, ये होल ब्रैकेट का नेगेशन का मीनिंग है इट इज नॉट ट्रू दैट। होल ब्रैकेट का नेगेशन means it is not true that or it is a false, ऐसे भी लिख सकते हैं। बट ये negation मतलब not, इसलिए मैंने not में लिखा, या not true मतलब false ऐसे भी होता है, दोनों का meaning same है, it is not true that। अभी bracket p, p मतलब पहला statement, Tina is a fact, Tina is a fact। आगे connective और मिडल का कनेक्टिव था ये, और ये मैंने लिखा यहां पर और। निगेशन ऑफ क्यू, निगेशन ऑफ क्यू मतलब सेकंड के अपोजिट, सेकंड स्टेटमेंट है सी इज हैप्पी, इसका निगेशन आएगा सी इज नॉट हैप्पी, सी इज नॉट हैप्पी। इज दिस टाइप राइट द गिवन सिंबॉलिक इनटू वर्बल फॉर्म, ये सिंबॉलिक इनटू वर्बल, ये प्रोसेस है सिंबॉलिक टू वर्बल। एंड और ई स्टेटमेंट देन स्टेटमेंट, स्टेटमेंट इफ एंड ओनली स्टेटमेंट चेक करो राइट। ये होल ब्रैकेट का निगेशन मतलब इट इज नॉट ट्रू दैट स्टेटमेंट और निगेशन ऑफ सेकंड स्टेटमेंट। ये मैथमेटिकल फॉर्म मतलब सिंबॉलिक में है, इसका कन्वर्जन हो गया वर्बल में। This is the process, write the symbolic into verbal form. ये symbolic to verbal का ये procedure है। Second example, let P, Raj is hard working. Q statement. He is software engineer. He is software engineer. We have given in the question P मतलब Raj is hard working. Q मतलब he is software engineer. Write the following symbolic into verbal. ये symbolic to verbal में हमें convert करना है. One by one statement मैं लिख रहा हूं यहां पर P or Q. Second, negation P and negation Q. Third one, Q implies negation of P. Fourth one, P by conditional Q. Fifth one, negation of negation P implies a Q. Sixth one, negation of P. सेवंथ वन क्यू और निगेशन ऑफ पी, ये मैंने सेवन केसेस लिखा है। आपको वन बाय वन केस का सिंबॉलिक टू वर्बल में कन्वर्जन करना है। पहले मैं ओरली बता देता हूं ये कैसे होता है। पी और क्यू, पी मतलब राज इज हार्ड वर्किंग, दिस इज रीड एज और ही इज सॉफ्टवेयर इंजीनियर, आया समझ में। राज इज हार्ड वर्किंग और ही इज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर। सेकंड, ये दोनों में निगेशन है। पहले का निगेशन राज इज नॉट हार्ड वर्किंग एंड ही इज नॉट सॉफ्टवेयर इंजीनियर। अभी इंप्लीकेशन रहा तो स्टार्टिंग में आएगा ई, ई क्यू, ई ही मतलब राज, ई राज इज सॉफ्टवेयर इंजीनियर, then
First condition, he is not hardworking. Look again, third one. If Raj is software engineer, then he is not hardworking. Next one. P by conditional Q. ये कैसे होगा? Raj is hardworking. If and only if he is software engineer. Next one. Whole bracket का negation है, मतलब it is not true that, but middle connective है यहाँ पर implication, मतलब start होगा if से. It is not true that if Raj is not hardworking, then he is software engineer. Next one, negation of P, मतलब only first statement का negation. Raj is not hardworking. And last one, Q or negation of P. Q मतलब he is a software engineer or he is not. He मतलब अभी ये first statement है, मतलब ये आएगा Raj is a software engineer or he is not hardworking. Clear हो गया? फिर से देखो last one. Q मतलब क्या है? He is, ये मतलब Raj. Raj is software engineer or negation of P मतलब he is not hardworking. ये process है write the symbolic into verbal. अभी ये तो मैंने लिख दिया, आपको ये घर पे लिखना है, मैंने ओरली सब बताया. Properly ध्यान दो, proper work करो, step by step, बहुत easy chapter है, कुछ भी difficult नहीं है. यह first type हो गया symbolic to verbal. Second type verbal to symbolic. Means given verbal में रहेगा तो हमें symbolic में convert करना है. उसमें कुछ important points हमें पता चाहिए, ये board के लिए भी है और entrance के लिए तो सबसे ज्यादा important. And is equivalent word but, at, those, still, moreover, ये सब का meaning है and. Second word or या either or, ये दोनों का meaning और ये है और ये सब का meaning है and. Third one, if dash dash red means P implies Q, या P is sufficient for Q, Q is necessary for P, P only if Q and Q follow P. ये सब का मीनिंग है इफ डैश डैश देन मींस अ पी इंप्लाइज क्यू या पी कंडीशनल क्यू पी इज अ सफिशिएंट फॉर क्यू क्यू इज अ नेसेसरी फॉर पी पी ओनली क्यू क्यू फॉलो द पी ये वर्ड एंट्रेंस के लिए या अपने बोर्ड के लिए भी पता चाहिए कभी कभी कंफ्यूज करने के ऐसे वर्ड आते हैं इफ एंड ओनली पे फोर्थ कनेक्टिव है शॉर्टकट दिस इज रिटन एज इज दिस फॉर्म दिस इज इफ एंड ओनली या P is necessary and sufficient for Q. Means ये है if and only या P by conditional Q या P double implies. कुछ example देखते हैं. First example write the following verbal into symbolic. हमारा question का pattern ये है verbal to symbolic. First verbal है mangoes are delicious but expensive. Means the first statement considering the P, P statement, mangoes are delicious. Q statement, it is expensive. Yeah, mangoes are expensive. It is expensive. Symbolic, हमें symbolic में convert करना है, symbolic. तो अभी यहाँ पे connective है but. स्टडी किया था हमने स्टडी में तो फाइव कनेक्टिव लिखे थे एंड और इफ देन इफ एंड ओनली इफ नॉट ये तो बट आया तो हमें पता चाहिए बट इज इक्विवेलेंट टू एंड मतलब बट मींस एंड होता है मतलब ये सिंबॉलिक में आएगा पी एंड क्यू दिस इज द सिंबॉलिक गिवन वर्बल राइट इन द सिंबॉलिक सेम वे नेक्स्ट वन मिल्क इज व्हाइट और ग्रास इज ग्रीन अभी मैं एक्सप्लेन करता हूं सिर्फ नॉट राइट द एवरी स्टेटमेंट अभी आपको अंडरस्टैंड हुआ कि क्या करना है फर्स्ट स्टेटमेंट अज्यूम होगा पी दिस सिंबल और ग्रास इज अ ग्रीन मतलब क्यू तो इसका आंसर सिंबॉलिक में आंसर आएगा पी और क्यू ये हो गया सिंबॉलिक में कन्वर्जन नेक्स्ट वन इफ द स्काई इज अ क्लियर मतलब पी द
sun is shining means a cube. And what is the connective? E dash dash then means P implies a cube. Means this ka symbolic answer aayega P implies a cube. You guys symbolic mein karna chahiye. Same way here I can write the fourth example. Fourth example ye hai. Ram is hard working. Depend only he is successful in a life. Means first statement assume karna hai P, second statement hai Q. Middle connective hai depend only. Depend only मतलब ये fourth connective, depend only मतलब both side arrow. तो ये symbolic में आएगा P double implies a Q. या गया symbolic statement. अब वो गया क्लियर. हमें वन बाय वन स्टडी करना है ये वर्बल टू सिंबॉलिक कैसे होता है. फर्स्ट आंसर आ गया पी एंड क्यू. सेकंड का आंसर आ गया पी और क्यू. थर्ड का आंसर आया पी इंप्लाइज क्यू. एंड ये फोर्थ वन इसका आंसर है पी डबल इंप्लाइज क्यू. ऐसे अभी ये कन्वर्ट करना है हमें वर्बल टू सिंबॉलिक. पहले नोट हमें पता चाहिए. नेक्स्ट वन वन बाय वन स्टेटमेंट हमें कन्वर्ट करना है सिंबॉलिक में. एग्जाम्पल नंबर फाइव. फिफ्थ एग्जाम्पल लेते हैं हम. थोड़ा सा डिफिकल्ट एग्जाम्पल चाहिए. आनंद neither like cricket nor tennis. Neither like cricket nor tennis. ये हमें सिंबॉलिक में कन्वर्ट करना है. पी स्टेटमेंट आनंद लाइक क्रिकेट. Why not write directly as it is Anand neither like cricket? Because of we know the definition of statement. We want a statement means the sentence is assertive. वो assertive होना चाहिए. तो ये Anand like cricket मतलब ये assume करते हैं हम P statement. ये assertive है. Next one Anand like tennis. या he is like tennis. ये मैंने P एंड Q अज्यूम किया तो अभी मुझे ये सिंबॉलिक में कन्वर्ट करना है. कुछ कंफ्यूजन रहा तो फर्स्ट वन राइट कन्वर्ट इन योर मदर टंग एंड डिसाइड इन सिंबॉलिक. व्हाट इज इट सिंबॉलिक. आनंद नाइदर लाइक क्रिकेट नॉर टेनिस. नाइदर नॉर ये कनेक्टिव है. इसका मतलब ये होता है आनंद क्रिकेट पसंद नहीं करता है एंड टेनिस ही पसंद नहीं करता है. नाइदर नॉर आनंद क्रिकेट पसंद नहीं करता है मतलब इसके अपोजिट निगेशन ऑफ पी. एंड और ये टेनिस भी पसंद नहीं करता है मतलब निगेशन ऑफ क्यू. दिस इज अ सिंबल. निगेशन ऑफ पी एंड निगेशन ऑफ क्यू. नाइदर नॉर मतलब ये एंड में आएगा दोनों का अपोजिट होगा निगेशन ऑफ पी एंड निगेशन ऑफ क्यू. ऐसे आएगा इसका सिंबल. सीता एंड गीता आर ट्विंस. नंबर सिक्स सीता एंड गीता आर ट्विंस. अभी इससे कंफ्यूजन होगा. इस सेम टाइप में और एक स्टेटमेंट लिखता हूं. सीता एंड गीता आर प्लेइंग फुटबॉल. ये दो अलग अलग स्टेटमेंट है. सीता एंड गीता आर ट्विंस. हियर टू स्टेटमेंट्स आर ज्वाइन मतलब टू नाउन्स आर ज्वाइन बाय द कनेक्टिव एंड. But here completely two statements are joined by the connective and. Why? Here possible like P Sita is playing football. Q Gita is playing football.
It's a compound. Sita and Geeta are playing football. But it is not possible. Sita is a twin and Geeta is a twin. It's a Neuga. Sita and Geeta are twins. Here use of and join the two noun. Here use of the and join the two simple statement. Means remember this is a single statement. Means a P. Sita and Geeta are twins. Here a single statement. Sita and Geeta are playing football. Let P Sita playing football. Q Geeta playing football. And symbolic mein answer aayega. P and Q, Sita and Geeta are playing a football. You got clear? I say, हमें ये verbal to symbolic में convert करना है. मैंने कुछ example आप लोगों को बताया. आप आगे के आपको जो exercise 1.1 है, 1.1 में जो sum है, write the following verbal to symbolic या symbolic to verbal. ये one by one try करो, बहुत easy sum है. ये आपको आएगा, 100% आएगा. हमने दो टाइप स्टडी किया. फर्स्ट टाइप हमने स्टडी किया सिंबॉलिक टू वर्बल. ये सेकंड टाइप था वर्बल टू सिंबॉलिक. ओके अभी हम थर्ड टाइप देखते हैं. Using truth table, prove that the following statement pattern are tautology, contradiction, or contingency. Using truth table, prove that the following statement pattern is tautology. या कॉन्ट्राडिक्शन या कॉन्टीजेंसी हमें प्रूव करना है. बट फर्स्ट वन टेटोलॉजी मीन्स व्हाट. लास्ट कॉलम ऑल एंट्रीज आर टू इट इज कॉल्ड एज टेटोलॉजी. लास्ट कॉलम ऑल एंट्रीज आर फॉल्स इट इज कॉल्ड एज कॉन्ट्राडिक्शन. या इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ फॉल्सी. लास्ट वर्ड इट्स अ मीनिंग इट इन लास्ट कॉलम ऑल एंट्रीज आर मिक्स. Then the statement is called as a contingency. Both simple. Tautology means all. Contradiction means all false. And mixed raha to called as contingency. Yeah, it is also called as neither tautology nor contradiction. तो पहले हमें truth table, using truth table हमें statement का table draw करना है. Example लेते हैं हम. P and negation of Q. Example first. P and negation of Q, double implication, second bracket, P implies. ये statement है, compound statement. Write the truth table of the statement and after that decide the statement is tautology, contradiction or contingency. First one look in a complete statement only two variable means a P and Q. Means a basic simple statement first P, second Q. अभी वन बाय वन ब्रैकेट फॉर्म करना है. बट फॉर द फर्स्ट ब्रैकेट वी रिक्वायर्ड निगेशन ऑफ क्यू. एक्सटेंड द थर्ड कॉलम निगेशन ऑफ क्यू. नेक्स्ट वन टू फॉर्म द फर्स्ट ब्रैकेट पी एंड निगेशन ऑफ क्यू. नेक्स्ट वन टू फॉर्म द सेकंड ब्रैकेट पी इंप्लाइज. एंड लास्ट वन राइट कंप्लीट स्टेटमेंट. राइट द स्टेटमेंट या शॉर्टकट वर्ड स्टेटमेंट. डिपेंड्स ऑन स्टेटमेंट. Draw the number of columns. Means the quantity of columns depends on a statement. यहां तक clear हुआ. और columns की columns जो हमने suppose third number पे negation को fourth number ये interchange हुआ तो कोई problem नहीं है. But properly entries हमें लिखना है. Every time last column मतलब whole statement रहेगा. And using the last column entries you decide the conclusion, find out the conclusion, statement tautology, contradiction, or contingency. Chalo write the one by one entry, we know the PQ.
means here write the possibility of the true statement, both are the true. First true, second false, first false, second true, या false false, इसे होता है. Negation of Q मतलब ये second column के opposite, true का होता है false, false का होता है true, true का false, false का होता है true. Negation लिखना है मतलब opposite में लिखना है. इतना समझ में आया? Negation of Q, true के opposite false, false के opposite true, true के opposite false, false के opposite true. P and negation Q means between the first and third column use connect Q and we know the truth table of and connect. हमने सब truth table लिखा है, मैंने shortcut में एक ही table में सबके truth table लिख के दिया. And में true true का true होता है, otherwise false. दोनों true रहा तो ही true. ये दोनों true है कहा? नहीं, ये दोनों true है. ये दोनों true रहा तो true. और कहा पर दोनों true है कहा? नहीं. Means remaining all are the false. इसे P implies Q, मतलब first and second column, between these two use the implication, ये standard table है, implication में true false is a false, otherwise true, look the second entry, true false is a false, otherwise a true, ये otherwise a true है, इसे अगर, next one, अभी ये दो column के बीच, मतलब ये दो bracket के बीच use करना है double implication, between these two column use the double implication. And we know the truth table of double implication. दोनों same entry रहा तो true होता है, different रहा तो false होता है. अभी check करो ये दोनों different है, मतलब ये false है. ये दोनों different है, false. ये दोनों different है, false. ये दोनों different है, false. Clear? Different रहा तो double implication में false होता है. And here in the last column, all are the false, means it is called as contradiction. It is a contradiction. ये process है to prove that tautology, contradiction या contingency. First one, using the statement, draw the truth table, write properly entries of every column, look the last column entries and decide the conclusion. Your conclusion, it is a contradiction या it is a falsity. Same way, try the next one. P and Q implies a negation of P. P and Q implies a negation of P. हमें इसका table draw करना है, simple statement लिया मैंने. तो column बोलो, first column P, second column Q, third P and Q. Next, this is required, negation of P and last one is a statement. ये columns है. अभी हमें इसका table form करना है. PQ की entry same रहेगा, true true, true false, false true, false false. And का truth table दोनों true रहा तो true, otherwise false होता है. Negation P first column के opposite, false false, true true. Statement मतलब इन दोनों के बीच में implication use करना है. Implication का truth table true false is a false. और कहां पर का true false नहीं, otherwise true होता है, otherwise the true होता है. ये otherwise true. Look last column entries are mixed and mixed entry रहा तो confusion होता है, contingency. It is a contingency. ये contingency. ऐसे हमें prove करना है by using the last column entries write the conclusion, but first one complete the table properly, means it depends on truth table of the connectives. तो पहले हमें सब truth table पता चाहिए. और example लेते हैं. Third example, P implies a Q, ये bracket implies a Q. Statement कुछ भी हो सकता है, properly one by one bracket form करना है, solve करना है, 100% accurate answer आता है, but इसके लिए accuracy चाहिए. देखो अभी
बेसिकली पी कॉलम क्यू कॉलम, क्योंकि यहां पर पी एंड क्यू है। नेक्स्ट वन ये सिंपल ब्रैकेट पी इंप्लाइज क्यू। नेक्स्ट वन ये स्क्वायर ब्रैकेट पी एंड पी इंप्लाइज क्यू। नेक्स्ट वन होल स्टेटमेंट शॉर्टकट स्टेटमेंट। ऐसे ये फॉर्म हो गए कॉलम्स, टेबल ड्रॉ करना है, ये हो गया टेबल। पी क्यू की एंट्रीज ट्रू ट्रू, ट्रू फॉल्स, फॉल्स ट्रू, फॉल्स फॉल्स, फोर आउटकम्स हो गए। इंप्लीकेशन का ट्रू टेबल है, ट्रू फॉल्स इज द फॉल्स, अदरवाइज ट्रू, ये अदरवाइज ट्रू। पी एंड पी इंप्लाइज क्यू मतलब फर्स्ट एंड थर्ड कॉलम बिटवीन दीज टू यूज द कनेक्टिव एंड। एंड का ट्रू टेबल है, दोनों ट्रू रहा तो इट, ये दोनों ट्रू है ट्रू, अदरवाइज फॉल्स, दोनों ट्रू नहीं है मतलब अदरवाइज फॉल्स, ये फॉल्स। स्टेटमेंट, स्टेटमेंट मतलब ये ब्रैकेट एंड क्यू, पहले रीड दिस कॉलम नंबर फोर एंड नेक्स्ट कॉलम नंबर टू। ये स्क्वायर ब्रैकेट फर्स्ट है मतलब मुझे पहले ये रीड करना है, नेक्स्ट वन क्यू की एंट्रीज रीड करना है, और दोनों के बीच में कनेक्टिव है इंप्लीकेशन। बिटवीन दीज टू कॉलम यूज द कनेक्टिव इंप्लीकेशन। इंप्लीकेशन का ट्रू टेबल है, ट्रू फॉल्स इज अ फॉल्स अदरवाइज ट्रू, मतलब ये ट्रू और ये फॉल्स यहां पर रहा तो ही फॉल्स होता है, पहला ट्रू यहां पे फॉल्स नहीं है, ये ट्रू ट्रू का ट्रू होता है, ये फॉल्स फॉल्स का भी ट्रू होता है, फॉल्स ट्रू का ट्रू होता है, फॉल्स फॉल्स का ट्रू होता है, यहां पर ट्रू और यहां पे फॉल्स होता है तो ही फॉल्स अदरवाइज ट्रू है। लास्ट कॉलम ऑल एंट्रीज आर ट्रू, इट इज अ टेटोलॉजी, इट इज टेटोलॉजी, इसे हमें ये प्रूव करना है। ये स्टडी द थ्री एग्जाम्पल, फर्स्ट एग्जाम्पल था इट इज अ कॉन्ट्राडिक्शन, सेकंड था इट इज अ कॉन्टीजेंसी, थर्ड का आंसर आया इट इज अ टेटोलॉजी, ये आंसर आया थर्ड वन का टेटोलॉजी। बट डिपेंड्स ऑन स्टेटमेंट है आंसर क्या आएगा। ऐसे हम और एग्जाम्पल देखते हैं, फोर्थ वन पी और क्यू एंड पी और आर। अभी इन स्टेटमेंट थ्री वैल्यूएबल, पी क्यू एंड आर मीन्स अ थ्री स्टेटमेंट। अभी थ्री स्टेटमेंट रहा तो आउटकम्स हमें चेक करना है, सेम प्रोबेबिलिटी इसमें जैसे स्टडी किया पॉइंट, सेम यहां पे स्टेटमेंट का एग्जांपल है। वी नो दैट वन पॉइंट इज अ टॉस टू आउटकम, टू पॉइंट्स आर टॉस्ड फोर आउटकम्स, थ्री पॉइंट्स आर टॉस्ड देन एट आउटकम्स। सेम वे सिंगल स्टेटमेंट टू पॉसिबिलिटी टू या फॉल्स, टू स्टेटमेंट दैट टाइम द फोर पॉसिबिलिटी एंड थ्री स्टेटमेंट दैट टाइम द एट पॉसिबिलिटी। फॉर्मूला रिलेटेड टू द स्टेटमेंट टू रेज टू एन, एन मीन्स नंबर ऑफ स्टेटमेंट, यर पी क्यू आर मीन्स थ्री स्टेटमेंट, एन इज इक्वल टू थ्री एंड टू रेज टू थ्री मीन्स एट आउटकम्स। चलो अभी टेबल ड्रॉ करना है, पी क्यू आर थ्री स्टेटमेंट है बेसिकली, वन बाय वन ब्रैकेट पी और क्यू, नेक्स्ट पी और आर एंड डायरेक्टली होल स्टेटमेंट, इससे आएगा। अभी डिसाइड हुआ है टोटल आउटकम्स एट हो गए, एट आउटकम्स मतलब टेबल बड़ा आएगा। ये कॉलम्स, फर्स्ट कॉलम पी, सेकंड कॉलम क्यू, थर्ड कॉलम आर, नेक्स्ट वन पी और क्यू, नेक्स्ट वन पी और आर, लास्ट वन है स्टेटमेंट, इससे होगा। अभी पी क्यू आर की एंट्रीज लिखना है, पी एंड क्यू में फर्स्ट एंट्री होता है ट्रू ट्रू, हियर आल्सो सेम वे ट्रू ट्रू बट राइट आउटकम हियर टू टाइम्स, दिस इज लॉजिकल। सेकंड आउटकम ट्रू फॉल्स, दिस इज आल्सो राइट टू टाइम्स ट्रू फॉल्स। थर्ड आउटकम फॉल्स टू, फॉल्स टू, फॉल्स टू। नेक्स्ट आउटकम फॉल्स फॉल्स, दिस इज ऑल्सो राइट टू टाइम्स फॉल्स फॉल्स, ऐसे हमें लिखना है टोटल आउटकम्स। काउंट करो टोटल एट आउटकम्स। आर में जब लिखना है तो स्टार्ट करो टू से, अल्टरनेट चेंज टू फॉल्स टू फॉल्स टू फॉल्स टू फॉल्स, इज दिस टाइप टोटल हियर एट आउटकम्स।
ऐसे हमें नोट करना है एंट्रीज ऑफ द पीक्यूआर। अभी आगे तो बहुत कीजिए वही टू टेबल व्हाट इज द चेंज हियर थ्री स्टेटमेंट दैट्स व्हाई द एट आउटकम पी आर इक्वल मींस बिटवीन दीज टू कॉलम यूज द कनेक्टिव और का ट्रू टेबल कहता है दोनों फॉल्स रहा तो ही फॉल्स अदरवाइज ट्रू। अभी दोनों फॉल्स कहां पर है वो फॉल्स रहेगा दोनों फॉल्स सेकंड लास्ट एंड लास्ट दोनों फॉल्स रहा तो ही फॉल्स अदरवाइज ट्रू होता है अदरवाइज ट्रू ये अदरवाइज ट्रू है ये हो गए आउटकम्स। पी और आर फर्स्ट एंड थर्ड वन फिर से कनेक्टिव सेम है और का ट्रू टेबल है दोनों फॉल्स रहा तो ही फॉल्स दोनों फॉल्स रहा तो ही फॉल्स यहाँ पे दोनों फॉल्स है तो फॉल्स है अदरवाइज ट्रू है और लास्ट में भी दोनों फॉल्स है तो फॉल्स है अदरवाइज ट्रू है अदरवाइज ट्रू है। इसे फॉर्म करना है स्टेटमेंट मीन्स इन दोनों के बीच में एंड अभी एंड का ट्रू टेबल दोनों ट्रू रहा तो ट्रू अदरवाइज फॉल्स ये दोनों ट्रू है ट्रू ये दोनों ट्रू है ट्रू बोथ आर ट्रू बोथ आर ट्रू ये दोनों ट्रू नहीं है मतलब फॉल्स आगे भी नहीं है फॉल्स फॉल्स। दीज आर द एंट्रीज ऑफ द लास्ट कॉलम लुक एंट्रीज ऑफ लास्ट कॉलम एंड डिसाइड द कंक्लूजन ये मिक्स्ड एंट्री इट इज अ कॉन्टिजेंसी ये कॉन्टिजेंसी आएगा मीन्स थ्री स्टेटमेंट रहा तो भी टेबल ड्रॉ करना कंप्लीट करना डिफिकल्ट नहीं है यूज द ट्रू टेबल ऑफ द लॉजिक एंड बुक और राइट द एंट्रीज ऑफ वन बाय वन कॉलम हियर आई कैन यूज द ट्रू टेबल ऑफ और एंड लास्ट फॉर लास्ट कॉलम ट्रू टेबल ऑफ एंड कनेक्टिव एंड राइट द एंट्रीज हियर मिक्स एंट्री दैट्स व्हाई द कंक्लूजन इट इज अ कॉन्टिजेंसी ऐसे फॉर्म करना है इन सभी थर्ड टाइप हमें समझ में आया कि टेबल यूजिंग द ट्रूथ टेबल ये टेबल कैसे ड्रॉ करना है स्टेटमेंट का कंक्लूजन कैसे लिखना है ये हमें समझ में आया। नेक्स्ट टाइप है इक्विवेलेंट हमने थ्री टाइप स्टडी किया फर्स्ट टाइप स्टडी किया वर्बल टू सिंबॉलिक सेकंड सिंबॉलिक टू वर्बल सॉरी फर्स्ट सिंबॉलिक टू वर्बल सेकंड वर्बल टू सिंबॉलिक थर्ड वन टू दैट टेटोलॉजी कॉन्ट्राडिक्शन या कॉन्टिजेंसी फोर्थ वन है इक्विवेलेंट दिस इज अ सिंबल ऑफ इक्विवेलेंट एग्जाम्पल फर्स्ट है प्रूव दैट निगेशन ऑफ पी आर क्यू इज इक्विवेलेंट टू निगेशन पी और निगेशन ये हमें प्रूव करना है तो फर्स्ट वन बेसिक कॉलम हो गए पी क्यू क्योंकि आर यहाँ पे नहीं है नेक्स्ट वन टू फॉर्म वन बाय वन टर्म यर ब्रैकेट है तो पी आर क्यू नेक्स्ट वन निगेशन ऑफ ब्रैकेट निगेशन ऑफ ब्रैकेट For RHS, we require the negation P, negation Q. This is not available. That's why extend the column. Negation P, negation Q. And RHS means last column. Negation P or negation Q. Here, prove that LHS equal to RHS. This is the meaning of equivalent. Clear one? To write the entries of PQ, we know that entries. First, true, true. Second, true, false. Third, false, true. Fourth, false, false. Only two basic statement that's why the four outcomes three statement raha to eight outcomes and connective between these two use the and we know the truth table of and true true is a true otherwise false hota hai negation of p and q matlab these columns opposite its opposite true ka hoga false false ka true false ka true false ka true negation of the p first column ke opposite true ka hoga false ये ट्रू का है फॉल्स फॉल्स का होता है ट्रू फॉल्स का होता है ट्रू निगेशन ऑफ टू सेकंड कॉलम के अपोजिट ट्रू का फॉल्स ये फॉल्स का ट्रू ये ट्रू का फॉल्स फॉल्स का ट्रू इसे आएगा निगेशन ऑफ पी और निगेशन ऑफ क्यू मतलब इन दोनों के बीच में यूज करना है और मीन्स अगेन यूज द ट्रू टेबल ऑफ और का ट्रू टेबल है ओनली फॉल्स फॉल्स इज अ फॉल्स अदरवाइज ट्रू ये फॉल्स फॉल्स इज अ फॉल्स otherwise are true is that table complete ho gaya LHS matlab negation of p and q negation of p and q matlab ye entries hai RHS negation p or negation q matlab last column entries and check karo both the columns are same or not check the entries here same entries here means a conclusion aayega from column LHS matlab column number 4
एंड RHS मतलब कॉलम नंबर 7 फ्रॉम कॉलम 4 एंड 7 प्रूव दैट हियर द प्रूव LHS इक्वल टू RHS मींस द कंक्लूजन आएगा negation of P and Q is equivalent to negation P or negation Q. Negation P or negation Q. ये weak proof हमने ये study किया. ये rule हमें negation में भी use करना है. ये De Morgan's law है. Negation of P and Q is equivalent to negation P or negation Q. Same way हमें second example try करना है. तो फर्स्ट कॉलम आएगा बेसिक कॉलम P, सेकंड कॉलम Q, नेक्स्ट वन ब्रैकेट P और Q, ब्रैकेट का नेगेशन, नेगेशन ऑफ P और Q, फॉर RHS रिक्वायर्ड नेगेशन P, नेगेशन Q, RHS से नेगेशन P एंड नेगेशन. इसे वन बाय वन कॉलम एक्सटेंड करना है. टेक द कॉलम नंबर, ये कॉलम नंबर 1, ये 2, ये 3, 4, 5, 6 एंड 7. Same previous type here also 7 columns and draw the table. अभी हमें table form करना है, हमें entries note down करना है and check करना है ये LHS equal to RHS है या नहीं. तो entries PQ की entries होता है true true, true false, false true, false false. P और Q और में false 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 होता है, otherwise the true देता है. Negation of P और Q मतलब it's opposite. ये true का false, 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 here true. Negation of P first column के opposite. False, false, true, true. Negation of Q ये false, true, false, true. Between these two column use connective and का truth table याद चाहिए brain में feed करो and में true true is a true otherwise होता है false. इसे होता है you get complete the table look LHS मतलब column number 4, column number 4 की entries है F F F T. RHS मतलब column number 7 F F F T. check both are the same means a conclusion from column 4 and 7. From column 4 and 7. What is the conclusion? Negation of P or Q is equivalent to negation of P and negation of Q. ये यहाँ पे prove है. This is the second law of negation. This is the second De Morgan's law. ऐसे ये prove करना होता है. Equivalent. बहुत ये भी बहुत simple है. वन बाय वन कॉलम ड्रॉ करो. LHS एंड RHS हमें सेम प्रूव करना है बाय यूजिंग द ट्रूथ टेबल. ओके चलो राइट वन बाय वन एग्जांपल. थर्ड एग्जाम्पल पी बाय कंडीशनल क्यू इज इक्विवेलेंट पी एंड क्यू और निगेशन पी एंड निगेशन क्यू. निगेशन पी एंड निगेशन क्यू इसे हमें प्रूव करना है. एंट्रीज लिखना है फर्स्ट पी सेकंड क्यू थर्ड वन. अभी वन बाय वन कॉलम डायरेक्टली आपने LHS लिया तो भी चलेगा पी बाय कंडीशनल क्यू या RHS का ब्रैकेट पी एंड क्यू कॉलम इंटरचेंज हुआ कोई प्रॉब्लम नहीं है. ये ब्रैकेट के लिए निगेशन पी निगेशन क्यू रिक्वायर्ड है वो अवेलेबल नहीं है. निगेशन पी निगेशन क्यू नेक्स्ट वन निगेशन पी एंड निगेशन क्यू नेक्स्ट वन होल RHS. अब डायरेक्टली इतना स्पेस नहीं रहा तो डायरेक्ट शॉर्टकट RHS लिख सकते हैं. LHS मतलब ये कॉलम है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 कॉलम्स दिया. ड्रॉ द टेबल. टेबल ड्रॉ करना है वन बाय वन एंट्री यहाँ पे नोट डाउन करना है एंड प्रूव दैट LHS इक्वल टू RHS. सेम टाइप में ये सॉल्व करना है.
ओके तो चलो राइट द वन बाय वन एंट्री। अभी पीक्यू की एंट्रीज ट्रू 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 फॉल्स फॉल्स ट्रू फॉल्स फॉल्स। पी बाय कंडीशनल क्यू स्टैंडर्ड है सेम रहा तो ट्रू होता है सेम रहा तो ट्रू अदरवाइज है फॉल्स। एंड में ट्रू ट्रू का ट्रू है अदरवाइज फॉल्स है ये एंड का ट्रू टेबल है। निगेशन पी फर्स्ट कॉलम के अपोजिट फॉल्स फॉल्स ट्रू ट्रू। निगेशन क्यू फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू। निगेशन पी एंड निगेशन क्यू मतलब इन दोनों के बीच में एंड एंड का ट्रू टेबल दोनों ट्रू रहा तो ही ट्रू है अदरवाइज फॉल्स है ये अदरवाइज फॉल्स। RHS RHS मिक्स पीआईडी के मतलब कॉलम नंबर 4 एंड कॉलम नंबर 7 इन दोनों के बीच में यूज करना है हमें। और का ट्रू टेबल कहता है दोनों फॉल्स रहा तो ही फॉल्स दोनों फॉल्स। सेकंड नंबर पर है दोनों फॉल्स रहा तो फॉल्स। थर्ड नंबर है दोनों फॉल्स रहा तो फॉल्स अदरवाइज अ ट्रू है। ये दोनों ये और कनेक्टिव दोनों फॉल्स रहा तो ही फॉल्स है अदरवाइज अ ट्रू है। ये लास्ट कॉलम आरएचएस की एंट्रीज है। चेक आरएचएस एंट्रीज टी एफ एफ टी। एलएचएस मतलब कॉलम नंबर 3 टी एफ एफ टी फ्रॉम कॉलम 3 एंड ए। एलएचएस इक्वल टू आरएचएस हेड द प्रूफ। ऐसे हमें इक्विवेलेंट प्रूफ करना है। टू स्टेटमेंट हो या फोर स्टेटमेंट सॉरी थ्री स्टेटमेंट हो मतलब थ्री स्टेटमेंट रहा तो 8 आउटकम्स। ऐसे भी रहा तो भी हम LHS RHS प्रूव कर सकते हैं। LHS का जो एंट्री है वही RHS में आना चाहिए। मींस टू प्रूव दैट द इक्विवेलेंट।